ये जो है ना इसकी रीडिंग है। अभी गाड़ी जो है ना मिसिंग आ रही है। 4000 5000 आरपीएम से जो है ना नीडल ऊपर ही नहीं जा रही है एक्सीलरेट करने से। गाड़ी के जो है ना आरपीएम जो है ना 4-5 हज़ार से ऊपर नहीं जा रहा है। ये इसके फ्यूल पंप की लोकेशन है। इसके अंदर एक पिस्टन नुमा होता है, चल चल के ना जैसे हमारे फ्यूल पंप में अंदर आर्मेचर होता है उसी तरह से ये कमज़ोर हो जाता है। ये मुकम्मल ही डलता है, रिपेयरेबल नहीं होता ये। अभी ये इसकी रीडिंग है। ये इसका कनेक्टर हमने रिमूव किया है। अभी कोड जो है मैं आपको चेक करवाता हूँ इसका। P0090 का जो कोड है ना, फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर 1 कंट्रोल सर्किट वोल्टेज, ये काम छोड़ गया है, जिसकी वजह से गाड़ी जो है ना अभी मिसिंग आ रही है, पिक नहीं है गाड़ी की बिल्कुल।